औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और वेलकम करती हूँ हमारे चैनल लेट्स लर्न अबाउट मेडिसिन में। व्यूअर्स, आज मैं रिव्यू करूँगी टर्ब्यूटलिन कफ सिरप के बारे में कि टर्ब्यूटलिन क्या है और इसको आप लोग किस चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, ये हमारे पास बहुत ही क्लिनिकली यूज़फुल ड्रग है और किसी भी मेडिकल स्टोर से आप लोगों को आसानी से मिल सकती है। ये हमारे पास टर्ब्यूलिन के नाम से आती है, एस्कारल के नाम से आती है और ब्रिटानिल बहुत ही फेमस सिरप है इस ड्रग का। व्यूवर्स, अब हम इसकी फार्माकोलॉजी के बारे में पढ़ेंगे। तो व्यूवर्स, ये हमारे पास जो है ना बीटा 2 एगोनिस्ट ड्रग है। मतलब हमारा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है तो इसमें जो ब्रोंकाई है तो इस जगह पे अक्सर बीटा 2 रिसेप्टर होता है। जब कभी कभी लोगों को अस्थमा हो जाता है तो इनमें ब्रोंकाई जो है ना छोटी हो जाती है, तो इस कंडीशन में ये ड्रग यूज़ की जाती है कि ये जो है ना इसके लिए बहुत ही मुफीद ड्रग है। ये क्या करती है, ये ब्रोंकाई को बड़ा करती है ताकि आप लोगों को सांस लेने में जो है ना दुश्वारी ना हो। अच्छा व्यूअर्स, तो ये थी टर्ब्यूटलिन ड्रग की फार्माकोलॉजी। अब आते हैं इसकी डोजेज की तरफ। व्यूअर्स, ये हमारे पास टेबलेट्स के फॉर्म में भी अवेलेबल है। 2.5 mg 5 mg के इसके टेबलेट्स आते हैं। इंजेक्शन के फॉर्म में भी अवेलेबल है। 1 mg पर ml के इसके इंजेक्शन अवेलेबल है। अच्छा व्यूअर्स, अब आते हैं इसकी यूजेस की तरफ कि इसको जो है ना आप लोग किन कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, इसको आप लोग ब्रोंकोस्पाज्म के लिए यूज़ कर सकते हैं। मतलब जब अस्थमा एक्सेट्रा के दौरान हमारी ब्रोंकाई छोटी हो जाती है तो ये ड्रग इसको जो है ना बड़ा करने में अहम किरदार अदा करती हैं। तो इसकी जो 2.5 mg है दिन में 3 से 4 बार ली जाती है बाय माउथ, और 5 mg जो है वो 3 टाइम जो है ना बाय माउथ ले सकते हैं। एक बात याद रखें कि 15 mg से जो है ना ज़्यादा डोज दिन में इस्तेमाल नहीं कर सकते। और व्यूवर्स, आप लोगों ने जो भी मेडिसिन यूज़ करनी हो अपने डॉक्टर के मशवरे से जो है ना यूज़ करें। अच्छा व्यूवर्स, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है, इससे आप लोगों ने हेल्प हासिल की है, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल लेट्स लर्न अबाउट मेडिसिन को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर बेल आइकन को नहीं दबाया है तो बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेडिसिन से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन हो वो आप लोग तक पहुंचती रहे। थैंक यू व्यूवर्स, अल्लाह हाफिज़।